हाय गाइस, कैसे हो आप सब? आई हो आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, फिर से आप लोगों का स्वागत है एमडी राजा ब्लॉगर न्यू ब्लॉग में। सो गाइस, आप लोग देख सकते हो ये टायर जो भाई साहब खोल रहे हैं, ये टायर दोनों का आगे का ये गाड़ी का टायर खोल के उसको पलटी करना है। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहें। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस। तो चलिए गाइस, पहले खोल दे के कहाँ से आए हो अभी? मतलब लोडिंग करके कहाँ से आए? पटना से। पटना से आते हो? हमेशा यहाँ आते हो? एक दिन मतलब बीच करके आते हो? देख सकते हो गाइस, जग उठ रहा है हमारा। यहाँ तक के देख सकते हो टायर भी उठ चुका है। इसका मतलब जग उठ चुका है। अब जग का काम ख़त्म हो चुका है। अब नट खोल के टायर को निकाल लेंगे। जो वीडियो देखते हैं आप उन लोगों को क्या बोलना चाहोगे? हाय गाइस, लाइक दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। करेंगे कि नहीं? करेगा ना गाइस। ट्रक ड्राइवर भी बोल रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों में से जो भी ट्रक ड्राइवर होगा वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना भाई। देख सकते हो ये आप ही लोग का साथी है। और चलिए गाइस, तो आपको आगे का काम दिखाते हैं गाइस। तो देख सकते हो टायर निकल रहा है हमारा, जिसका अभी काम होने वाला है। तो देख सकते हो आप लोग टायर कैसे निकालते हैं ट्रक में से। और रुको एक मिनट गाइस, तो दिखाते हैं आपको मेरा टायर गिराने का स्टाइल। तो देख सकते हो गाइस टायर कैसे गिराते हैं, ऐसे। चलिए गाइस, तो टायर आ गया है सामने। तो इसको खोलते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को।
टाइट भेल था। अब इसको पलटी करके हम लगा देंगे, पाउडरवा मारू तब ना। अब इस साइड लगा देंगे गाइस। देख भाई क्या हुआ? नहीं निकल रहा है। हाँ हटो हटो, पकड़ो उधर। गाइस तो ये टायर नहीं निकल रहा था, ये आपके ड्राइवर भाई से। तो हम खोलते हैं, देखते हैं हमसे निकलता है कि नहीं। जाम होगा तो थोड़ा मेहनत लगेगा। ऊपर ऊपर ये निकल गया था इधर ही ना। तो फाइनली गाइस टायर का काम हो चुका है। तो गाइस इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।